सलाम अलैकुम। डॉक्टर नरेंद्र रवि कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का जो टॉपिक है वो है जो सर्दियों में हमें खांसी जुकाम हो जाता है, बलगम हमें परेशान करती है, सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उसका क्या सलूशन है। नो डाउट कि हम अपने फैमिली डॉक्टर्स के पास जाते हैं, एलोपैथी के पास, वो काफ सिरप दे देते हैं, कभी वो कहते हैं कि नाक में स्प्रे कर लो, कभी कुछ कर लो। पर कई बार मैं अपना पर्सनली बता रहा हूँ कि पिछले महीने मुझे इतनी तकलीफ हुई, हालांकि मेरे अपने बच्चे सारे फैमिली डॉक्टर हैं, घर में सारी उन्होंने मेडिसिन दी, एंटीबायोटिक भी ली, लेकिन मेरा काम नहीं बना। जब भी मैं रेडियो स्टेशन पर जाता था प्रोग्राम करने के लिए, बीच में इतनी जोर से खांसी चिढ़ती थी, सुबह भी बुरा हाल होता था, नाक से पानी चलता था, लेकिन कोई बात नहीं बनी। फिर मैंने रिसर्च की, बहुत रिसर्च की कि इसका कोई होम्योपैथिक इसकी रेमेडी हो, इसका कोई हल हो, तो अल्टीमेटली मरता क्या नहीं करता, सिंपल बात। तो मैंने एक रेमेडी देखी और उसको रेमेडी को अपनाया, अडॉप्ट किया और देखा कि विद इन 1 वीक 50 to 60% मेरे में चेंजेस होगी। जो एलोपैथी की मेडिसिन काम नहीं कर रही थी, हर तरह की मेडिसिन ली। देखो, जो जो सर्दी है ना, जब भी मौसम चेंज होता है, सर्दियों से गर्मी, गर्मी से सर्दी, तब हमें सांस लेने में खांसी, जो काफ है वो शुरू हो जाती है, कई बार बलगम भी शुरू हो जाती है, कभी जो खांसी होती है सूखी होती है, कई बार गिल्ली होती है जिसे बलगम कहते हैं। ये मौसम की तब्दीली के कारण है। कनाडा में तो भाई साहब डेली ही चेंज है। आप हीट में अंदर रहते हो, जब कभी बाहर निकले तो वहां पर सर्दी है, टेम्परेचर माइनस है, तो राइट वे लंग्स को पकड़ लेती है, कई बार सीवियर भी होती है। लंग्स इन्फेक्शन इज अ वेरी डेंजरस डिजीज। पर चलो उससे तो मैं नहीं बात करता लंग्स के बारे में, आज तो हम काफ के बारे में करते हैं बात, कि सांस लेने में देरी होती है, छींकें आती हैं, बहुत सी प्रॉब्लम आती हैं। तो उसको कैसे मैंने कंट्रोल किया वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। मैंने टोटल 6 चीजें ली। एक थी काली मिर्च, ब्लैक पेपर, काला नमक, ब्लैक साल्ट, एक पिंक साल्ट होता है जो हिमालयन, वो नहीं, आई एम टॉकिंग अबाउट ब्लैक पेपर। क्योंकि कनाडा में काफी देर मुझे यही नहीं पता चला कि पिंक साल्ट एंड ब्लैक साल्ट का क्या फर्क है। तो आपने प्लीज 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 ब्लैक साल्ट ही लेना, जो कि हमारे हिंदुस्तान और पाकिस्तान में आम मिल जाता है। काली मिर्च, ब्लैक नमक, ये लेना है 1/4 टी स्पून। छोटा स्पून जो होता है हमारा, टी स्पून डालते हैं, एक तो सर्विस स्पून होता है, एक टी स्पून होता है, तो टी स्पून का 1/4 चौथा हिस्सा काली मिर्च लेनी है और काला नमक लेना है। काली मिर्च हमेशा मुंह में भी रख लिया करो, तो उसके साथ जो हमारी आंतड़ियों में है ना, वो जो क्या सूजन हो जाती है वो खुल जाती है। काले नमक से सांस लेने में रिलीफ मिलता है। तीसरी है कैरम सीड्स, अजवैन बोलते हैं उसको, अजवैन हमारे पास होती है, अजवैन लेनी है 1 टीस्पून। काली मिर्च और काला नमक 1/4, अजवैन 1 टीस्पून, और जो इलायची होती हैं ग्रीन छोटी, वो लेनी है 5-6 ले लो, दैट्स एनफ। उसके छिलका उतार दो, खाली सीड्स लेने हैं, छिलका नहीं लेना। फिर अदरक, जिंजर, जिंजर को कद्दूकस कर लो, कद्दूकस करके 4 टीस्पून, 4 नहीं हो जाएंगे, चलो 5 हो जाएंगे, इतना तो कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं, 4 या 5 टीस्पून जो है अदरक के जो कद्दूकस किया हो, जिसको हम कद्दूकस ऐसे करते हैं ना, ऐसे करके जो छोटे छोटे बन पीस, उसको लेना है। और एक लेना है गुड़, गुड़ को बोलते हैं जैगरी, JAGGERY। वैसे तो हम हिंदुस्तानी पाकिस्तानी हैं, गुड़ को तो सभी पता है। ये 6 चीजें लेनी है। काली मिर्च, काला नमक 1/4 स्पून ईच, अजवैन 1 टीस्पून, ठीक हो जी। इलायची 5 या 6 छिलके फेंक दो, खाली सीड्स रखनी है। अदरक को कद्दूकस करके 4 टीस्पून, और गुड़ 150 ग्राम ले लो, चलो 200 ग्राम ही ले लो। अब क्या करना है, फिर लोहे की कढ़ाई लेनी है, और कोई नहीं, पित्तल की नहीं लेनी, सिल्वर की नहीं लेनी, लोहे की कढ़ाई होनी चाहिए। उसके बीच में वो गुड़ डाल दो और थोड़ा सा डाल दो पानी। अगर गुड़ पानी नहीं डालोगे तो गुड़ कढ़ाई के साथ चिपक जाएगा। थोड़ा सा पानी डालकर उसको धीमी आंच में पकाओ। जब वो पतला हो जाएगा, बिल्कुल पतला हो जाएगा, तेज आग नहीं करनी, तो स्मेल देगा, फिर कौड़ी लगेगी, आपको मैं अभी बता देता हूँ। धीमी आंच पर जब वो मेल्ट हो जाए, तो उसके जो सारी चीजें हैं,
इसको काली मिर्च को भी थोड़ा सा दर्द कर लो, काले नमक को भी पीस लो, अजवैन को भी थोड़ी सी पीस लो, इलायची को भी पीस लो, अदरक पीसा हुआ ही है, इनको उस गुड़ के बीच में डाल दो, थोड़ा सा हिलाओ, और जब मिक्स हो जाए तो बस उसको निकाल लो, किसी बर्तमान में डाल लो, बस एवरीथिंग इज रेडी। अब क्या करना है, सुबह और शाम आधा चमचा गर्म पानी से, कोल्ड ड्रिंक से नहीं, जूस से नहीं, ठंडे पानी से नहीं, ठंडी बियर से नहीं, कोसा या गर्म पानी होना चाहिए। इवन ग्रीन टी जो है वो भी फायदा करती है, उसके साथ लेना है। 5-6 दिन लो। मैं तो ये कहता हूं कि मुझे तो दूसरे दिन ही फायदा हो गया था। अगर ज्यादा खांसी हो, जब भी खांसी हो तब ले लो, सुबह शाम लो, या फिर रात को ले लो, रात को रिलीफ मिलेगा आपको। और क्या कर सकते हो कि पानी उबाल कर उसके साथ उसकी जो भाप है, स्टीम है, उसको नाक से लो, मुंह से लो, तब भी रिलीफ होता है। खैर ये तो डिफरेंट बातें हैं। मैंने तो इसके मेरा जो फायदा हुआ, बलगम जो चेंज हुई, सूखी खांसी कंट्रोल हुई, वो काली मिर्च, काला नमक, अजवैन, छोटी इलायची, अदरक एंड गुड़, बस इनको यूज किया। अब मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं, क्योंकि मैं ठीक ठाक हूं और मैं ये चाहता हूं कि आप भी ठीक ठाक हो। थैंक यू।